सुबह 8 बजे का अलार्म लगा के नींद खुली, आज जाना है मेडिकल्स के लिए अपोलो क्लिनिक। 6 महीने के कॉन्ट्रैक्ट से पहले हर बार एक फुल बॉडी चेकअप होता है, जो इस बार भी शेड्यूल्ड है। कार निकाली और निकल गए मेडिकल के लिए। मोस्टली फुल बॉडी चेकअप के बाद डॉक्टर ने बोला रिपोर्ट्स मिलेंगी शाम को बाइक से पहुंचे क्लिनिक और रिपोर्ट में था फिट फॉर सी। तो ये पड़ा हुआ पूरा। मेडिकल के बाद कुछ करने थे कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग, क्योंकि ये है इस बार अलग टाइप का शिप, जो कि है एक LNG बंक वेसल, जो कि मेरे लिए तो एक नया कॉन्सेप्ट है। और ग्रीन फ्यूल है, जो कि अब नए बिल्ड शिप पर एज अ फ्यूल यूज होता है। ड्यूअल फ्यूल इंजन वाले इस शिप को मुझे ज्वाइन करना है रॉटरडैम नीदरलैंड से। तो इस कहानी को और रोमांचक बनाने के लिए नई नई चीजें लाते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे।